हुकूमत ने अवाम के तोते उड़ा दिए हैं। नहीं, सच में देखो, अगर आप अपने घर में एक तोता रख रहे हैं तो आपको उसका लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। हर तोते का लाइसेंस बनेगा जिसकी फीस 1000 रुपए होगी और ये सिर्फ एक ही साल की फीस है। अगले साल फिर से लाइसेंस रीन्यू करवाना पड़ेगा। अच्छा, ये कानून सिर्फ पाकिस्तानी तोतों की ब्रीड पर लागू होता है। गैर मुल्की तोतों पर यह कानून लागू नहीं होता। वो फिलहाल ताहयात इस्तिस्ना पर है। सोचो, अगर कबूतरों का भी लाइसेंस बनना शुरू हो जाए तो कबूतरबाजों से बहुत पैसा इकट्ठा किया जा सकता है। बाकी क्या आपने भी अपने घर में एक कबूतर या तोता रखा हुआ है?